बोल रहा हर्षित, कहाँ जा रहा है आज तू घूमने? हाँ, किधर जा रहा है रे? अरे हर्षित, कहाँ जा रहा है? नीचे बैठ जा ना। नीचे नहीं बैठता है तू? कहाँ जा रहा है बताना जरा। ए हर्षित, कहाँ जा रहा है? माता जी के जा रहा है? जय माता जी। कहाँ जा रहा है बता ना। दिव्यांश हाय करो। ओ दिव्यांश हाय करो ना यार, बस क्या नाराज है? हर्षित तू कर।